नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप स्वस्थ होंगे। आपको टेस्टी और आसान खाना सिखाना मेरा मिशन है। तो इन सर्दियों के मौसम में मैं आपके लिए लेके आई हूँ ऐसी गोलियों की रेसिपी जिन्हें अगर आप खा लेंगे तो सर्दी जुकाम खांसी इन सर्दियों आपसे बिल्कुल दूर रहने वाला है। बस एक गोली खाइए और सर्दी जुकाम को दूर भगाइए। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक 150 ग्राम 125 ग्राम तक एक अदरक का टुकड़ा है और उतनी ही 100-125 ग्राम तक ये चीनी है। तो इनसे हम एक ऐसी गोलियां बनाएंगे जो आपकी किसी भी सर्दी जुकाम में आपको फिर किसी सिरप वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इन्हें आप बना लेंगे तो काफ़ी लंबे समय तक रुकी रहेंगी। ये सर्दियां तो आपकी आराम से निकलने वाली हैं। तो शुरू करते हैं इसे बनाना और इस वीडियो का पूरा आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है पर आपको ये लगेगा कि इतना लंबा वीडियो बनाने की क्या ज़रूरत थी, पर एक्चुअली इसके स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे तभी आपको ये प्रॉपर समझ में आएगी और ये सही तरह से तभी बनेंगी। इसमें कई सारे छोटे छोटे टिप्स मैं आपको बीच में बताऊँगी, उन्हीं को आपको फॉलो करके इसे बनाना है। तो वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखना है। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी अदरक को अच्छे से छील के साफ़ करके उसे मिक्सी में बहुत ही अच्छे से पीस लिया है। कोशिश करिएगा इसमें पानी का यूज़ नहीं करिएगा, अदरक में अपना पानी होता है। तो पानी अगर आपको एक आध चम्मच डालना पड़े वो अलग बात है, अदरवाइज़ आप पानी का यूज़ पीसते समय कम से कम करिएगा। इसे एक फ़ाइन पेस्ट में हमें पीसना है इस तरह से। तो आप अच्छे से इसे पीस लीजिएगा। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और इस कढ़ाई में हम अपनी चीनी को डाल लेंगे और अपनी अदरक का पेस्ट भी इसमें डाल लेंगे और इसे स्लो फ्लेम पे हमें चलाते हुए पकाना है। आप ध्यान रखिएगा, आपका पेस्ट अगर पतला होगा मतलब मोटा होगा तो फिर ये गोलियों में जो उसके दाने होंगे मुंह में आते रहेंगे। जितना फाइन पेस्ट आप बनाएंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें पानी का यूज़ आप बिल्कुल भी मत करिएगा, ये अदरक अपना ही पानी छोड़ेगा, मैंने पहले भी बताया है। तो इसमें पानी कम से कम डालिएगा और इसे धीरे धीरे स्लो फ्लेम पे हमें चलाते हुए पकाना है जब तक चीनी नहीं घुल जाती है तब तक। तो इसी तरह से हम चला चला कर इसे चीनी घुलने तक अच्छे से पकाएंगे। इसे बनाते समय हमें थोड़ा पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आप देख सकते हैं इसकी में सारी चीनी घुल गई है। पानी का इस्तेमाल हमने बिल्कुल भी नहीं किया है। अदरक में अपना इतना पानी होता है कि वो अच्छे से इस तरह से आप देख सकते हैं इतना पतला घोल बन के तैयार हो गया है। तो हमें इसी तरह से इसे स्लो फ्लेम पे, आप चाहें तो स्लो से थोड़ा सा हाई कर सकते हैं, स्लो टू मीडियम। इसे इसी तरह से हमें लगभग 10 मिनट तक पकाना है। आपको इसे स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे चलाते हुए पकाना है। अगर आप फ्लेम को तेज कर देंगे तो चीनी हमारी जल जाएगी और ये स्वाद में बेहतर नहीं रहेंगी, थोड़ी कड़वी हो जाएंगी। अदरक ऑलरेडी कड़वा होता है। तो आप इसे धीमी आंच पर थोड़े पेशेंस के साथ में लगातार चलाते हुए आपको इस बैटर को, मिक्सचर को पकाना है। आप देख सकते हैं मुझे 4 से 5 मिनट हो गए हैं इसे चला करते हुए पकाते हुए। तो इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। इसी तरह से आपको इन्हें पकाना है। ये गोलियां बहुत ही टेस्टी बनने वाली हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़ा अदरक की क्वांटिटी कम कर सकते हैं, लेकिन ये इतनी टेस्टी बनेंगी कि बच्चे और बड़े सभी को पसंद आएंगी। ये हेल्दी हैं और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा हैं। अब हमें इसे पकाते हुए 5 से 6 मिनट हो चुके हैं। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें 2 चम्मच शहद ऐड कर देंगे। वैसे कहते हैं कि शहद को हमें गर्म नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप इसे इस स्टेज पे नहीं मिलाएंगे तो फिर ये गोलियां सही से नहीं बनेंगी। इसीलिए हमें इसे इसी स्टेज पे मिला देना है और इसे लगातार हमें फिर अच्छे से मिक्स करके लगातार चलाते ही रहना है। और अदरक आप जानते हैं हमारे गले के लिए कितना अच्छा होता है। तो हमें इसे, अगर आप ना चाहें तो आप यूज़ ना करें, अदरवाइज़ आप करेंगे तो अच्छा रहेगा। और इसे हमें अब इसी तरह से लगातार चलाते हुए स्लो फ्लेम पे पकाना है।
इसे चलाते हुए शहद डालने के बाद मैंने 1 मिनट तक इसे अच्छे से चला चला कर मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें अपने बाकी मसाले जो भी हमें डालने हैं वो डाल देते हैं इंग्रेडिएंट्स। यहाँ ये मैं भुना जीरा ले रही हूँ, इसे मैं थोड़ा सा इसमें डाल रही हूँ। इसे भुने जीरे का पाउडर है ये। जीरा हमारी इम्यूनिटी बूस्टर होता है, तो इसे हमें इसमें भून कर पीस कर मैंने यूज़ किया है। इससे स्वाद तो अच्छा होगा, हाजमा अच्छा होगा और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है, तो इसलिए इसे हम मिलाएंगे इसमें। अब हम इसमें यहाँ पे अपना मुलैठी पाउडर, ये हमारे गले के लिए बहुत ही अच्छी होती है, हमारी गले को ये एकदम साफ रखती है। तो इसमें मैं अपना 1/2 टेबल स्पून मुलैठी पाउडर डाल रही हूँ। इसे भी हम अच्छे से चलाकर मिक्स कर लेंगे। अब हमारी मुलैठी अच्छे से मिक्स हो गई है, तो मैं इसमें 1/2 टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर, आप फ्रेश ले सकते हैं और चाहें तो आप रेडीमेड ले सकते हैं। मैंने फ्रेश कूट कर लिया है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे स्टेप में हमें 10-15 सेकंड का गैप रखना है। हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद ही दूसरी चीज़ों को मिक्स करना है। इस तरह से हमें अच्छे से चला चला कर, काली मिर्च भी हमारे छाती गले में जमे सारे कफ को, बलगम को निकाल देती है। तो काली मिर्च इसलिए हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। हम इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर रहे हैं वो सब हमारे हेल्थ के लिए, हमारी इम्यूनिटी तो बढ़ाते ही बढ़ाते हैं, वो हमारी हेल्थ के लिए इन सर्दी जुकाम के मौसम में बहुत ही फ़ायदा करते हैं। तो हम इसीलिए अपनी जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर रहे हैं वो सभी बहुत ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स हैं। अब हमारी काली मिर्च, बाकी मसाले अच्छे से पक गए हैं, मिक्स हो गए हैं। तो अब हम इसमें अपना नमक मिला लेंगे। मैं यहाँ पे सेंधा नमक का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो काले नमक का यूज़ कर सकते हैं, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। मैं सेंधा नमक इसलिए यूज़ कर रही हूँ कि जिससे आप इसे व्रत वगैरह में भी खा सकें। नमक हमारे गले में जमे, छाती में जमे कफ को गलाने का काम करेगा, तो ये बहुत ज़रूरी है। तो आपको ये ज़रूर स्टेप फॉलो करना है। और आप काला नमक यूज़ कर सकते हैं अगर आप सेंधा नमक नहीं है या आप नहीं यूज़ करना चाहते हैं। मैं तो सिर्फ अगर व्रत वगैरह में भी चाहूँ तो इसे यूज़ करूँ, इसलिए मैंने इसमें सेंधा नमक यूज़ किया है। सेंधा नमक से आपकी छाती में जमा सारा बलगम, सारा कफ एकदम से गल के बाहर निकल जाएगा। तो अब हमें इसी तरह से इसे 3 से 4 मिनट तक बहुत अच्छे से स्लो फ्लेम पर धीरे धीरे पकाना है। फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आप थोड़ा भी जो भी मैं स्टेप इसमें बताती जा रही हूँ वो फॉलो करेंगे तो ये गोलियाँ बहुत अच्छे से बनेंगी, अदरवाइज़ से इनके बिगड़ने के चांसेस हैं। तो अभी मैं आपको बहुत ही मेन इसमें एक टिप है जो बताऊँगी लास्ट में, वो बहुत ज़रूरी है, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अब मैं 2-3 मिनट तक इसे पका रही हूँ। अगर आप अपनी फ्लेम को हाई कर देंगे तो चीनी क्रिस्टलाइज हो जाएगी और आपकी गोलियाँ अच्छे से नहीं बनेंगी। तो इस फ्लेम को स्लो ही रखना है। अब मुझे इसे पकाते हुए 7 से 8 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा मिक्सचर अब गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो हमें इसी तरह से इसे लगातार चलाते हुए स्लो फ्लेम पे भून लेना है। अब हमारा मिक्सचर अच्छे से गाढ़ा हो रहा है। तो अब ये गोलियां इसमें बनने लायक हुआ है नहीं हुआ है हम कैसे चेक करेंगे? तो इसके लिए हमें इसे अच्छे से मिक्स करके एक प्लेट पर इस तरह से हमें इसे टपका लेना है और इसे थोड़ी देर हम ठंडा होने देंगे और अपने बैटर को हम फिर अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। इसे लगातार, अब तो आपको 1 मिनट के लिए भी इसे नहीं छोड़ना है, आप इसे लगातार बिल्कुल चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं अभी ये ठंडा होने के बाद भी गीला है, हाथों में चिपक रहा है, इसका मतलब अभी हमारा मिक्सचर रेडी नहीं है। तो हमें इसे अभी 1-2 मिनट तक और अच्छे से पकाना है। अब इसे पकाते हुए 2-3 मिनट और अच्छे से हो चुके हैं। तो और हमारा बैटर भी काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो हम इसे एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। इसी तरह से हम इसे प्लेट पे थोड़ा सा टपकाएंगे और इसे ठंडा होने देंगे और अपने मिक्सचर को लगातार चलाते रहेंगे। हमें इसी
इसे इसी तरह से लगातार चलाते रहना है और साइड्स के इसको अच्छे से निकालते रहना है। अब हमारा मिक्सचर इस तरह से पलट के देख रहे हैं, ये बिल्कुल भी नहीं गिर रहा है और हम इसे हाथ में लेके देख रहे हैं तो ये इकट्ठा होना शुरू हो रहा है। हम इसे 1-2 मिनट तक और पकाना है और मुझे लगता है ये डन हो जाएगा। तो हम चलाते हुए इसे पका लेते हैं अपने मिक्सचर। अब हमने मिक्सचर को फिर से टपकाया और इसे ठंडा करके मैं देख रही हूँ इसकी गोलियाँ बनने लगी हैं। तो अब हमारा मिक्सचर बिल्कुल डन हो चुका है। आप देख सकते हैं ये इतना गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद हम इसमें अपना 1 नींबू का रस मिलाएंगे। आपको फ्लेम को बिल्कुल बंद करने के बाद ही ये प्रोसेस करना है, अदरवाइज़ आपका मिक्सचर कड़वा हो जाएगा और गोलियों में अजीब सी कसैलापन आ जाएगा। तो प्लीज़ आप इस स्टेप को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप ही फॉलो करिएगा। मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब बैटर बिल्कुल गरम है, उसी गरम मिक्सचर में मैंने इस अपने नींबू के रस को मिलाया है और इसे अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से। पर फ्लेम बिल्कुल हमें बंद कर देनी है, फ्लेम ऑन नहीं रखनी है। नींबू में विटामिन सी होता है जो हमारे सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये आपको ज़रूर मिक्स करना है और हमारी फ्लेम को बंद करने के बाद ही मिक्स करना है। अब हम अपने बैटर को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, बिल्कुल मामूली सा, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है इसे। अब हम यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक शीट ले ली है जिस पे मैंने पिसी चीनी या बूरा, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप उसे अच्छे से फैला दीजिए। इस तरह से आप बटर पेपर भी ले सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो मैं नहीं ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे एक पॉलीथीन शीट को बिछाया है। अब इस पर हम अपने मिक्सचर को इस तरह से स्पून की सहायता से थोड़ा थोड़ा टपका देंगे। इस तरह से हम अपने सारे मिक्सचर को, जिस साइज़ की हमें गोलियां रखनी है उस क्वांटिटी में हमें इसे टपकाते जाना है। इस तरह से हमने अपने सारे मिक्सचर को इस पर टपका लिया है और इसे थोड़ा गरम ही इस तरह से गोलियों का शेप दे देंगे और बूरे में इस तरह से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। इस तरह से हमें इसे इस तरह से गोलियों का शेप देते हुए और अपने बूरे में अच्छे से कोट कर लेना है। मैं सभी गोलियां इसी तरह से बनाकर तैयार कर लूँगी। हमने अपनी सभी गोलियां बना ली हैं और इसको एक बाउल में मैंने बूरा ले लिया था, जो पिसी चीनी, आप बूरा कुछ भी ले सकते हैं, और अपनी गोलियों को अच्छे से उसमें इस तरह से कोट कर दिया है और इसे स्पून की सहायता से या हाथों की सहायता से आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए कि जिससे ये आपस में इसका करने का मकसद सिर्फ इतना है, ये आपस में चिपकेंगी नहीं बिल्कुल भी। अगर थोड़ा मॉइस्चर इसमें रह भी जाएगा तो ये एब्जॉर्ब हो जाएगा और ये आपस में चिपकेंगी नहीं। अब हम इसे एक एक करके अपनी गोलियों को किसी दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमने अपनी सभी गोलियों का एक्स्ट्रा बूरा झाड़कर इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हमारी गोलियां बिल्कुल बन के तैयार हैं, आप देख सकते हैं। आप इसे ऐसे ही बाहर किसी कांच के जार में रखकर स्टोर कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसे फ्रिज में रख देंगे, 1 साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। इस तरह से हमें अपनी गोलियों को बनाकर किसी कांच के जार में स्टोर करना है और पूरी सर्दियां आप इन्हें एक गोली अगर डेली खाएं तो होगा ही नहीं। अदरवाइज़ अगर हो गया है, आप इस गोली को चूसते हुए मुंह में रख के खाते जाएंगे तो सर्दी, जुकाम, कफ, खांसी सब कुछ बिल्कुल ठीक रहेगा, हो जाएगा। तो दोस्तों आप इसे बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी और आपको इससे कितना लाभ हुआ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आप लोग सब्सक्राइब करने में बहुत कंजूसी कर रहे हैं। सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते हैं, सिर्फ एप्रिसिएशन होता है एक ये। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें और मेरे इस वीडियो को अपने परिवार और दोस्तों के साथ में शेयर करें जिससे उन्हें भी इसका लाभ मिल सके। थैंक यू।